व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे चैनल पे आने के लिए, वीडियो देखने के लिए। वीडियो को पूरा देखें, एंड तक देखें, वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। तो देखते हैं ब्राउन कलर का डॉगी क्या साउंड निकल रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। और भी बहुत सारी वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल पे विज़िट कीजिए, वहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आप देख सकते हैं। और शॉर्ट भी वीडियो देखें और सपोर्ट करें। तो एक खूबसूरत सा जंगल है जिसके बीच में खूबसूरत से दरख्त आप देख सकते हैं। उसके बीच ब्राउन कलर के डॉगी है, हम उनको जूम करके दिखा रहे हैं। देखें कैसी ज़मीन पे क्या सूंघ रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ये अच्छी लगेगी। और भी अभी तीसरे गधे की एंट्री होने वाली है, आप देख सकते हैं। ये आ रहा है, वाइट कलर का गधा है। जी अभी वाइट कलर की गधे की एंट्री होगी, बिल्कुल धड़चक। ये देखें, वाइट ब्राउन के बीच में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। और भी बहुत सारे वीडियोस देखने तो मेरे चैनल पे विज़िट कीजिए। थैंक यू फॉर वाचिंग माय चैनल। और भी आखिर तक वीडियो को देखें।